Hello students, today we are going to start the new lesson. Lesson number 12, Kalikal Sarvagyo Hemchandra Charya. Means Kalikal Sarvagyo Hemchandra Charya. Hemchandra Charya is a name of person. Now in the history that it is a very famous name of Hemchandra Charya, and one university name is also there, that Hemchandracharya North Gujarat University, that might be you have heard, it is situated in Patan, Gujarat. Now here this lesson is about the Hemchandracharya, who is a very historical person. Now that before starting the lesson, we'll see the summary. Now here that Kalikal Sarvagya Hemchandracharya is well reputed in cultural history of Gujarat. तो वो जो थे वो cultural history जो थी उनमें बहुत ही सुप्रसिद्ध थे, मतलब हमारी गुजरात की जो history है उसमें बहुत ही famous थी. In full moon day of the month of Kartik in Vikram Samvat 1145, he was born in Dhanduka in Ahmedabad district, means in Dhanduka village, Ahmedabad district, he was born. So where that on full moon day of the month of Kartik, Kartik Purnima and Vikram Samvat 1145. So he born in Ahmedabad district and the village name is Dhanduka. His name was Changdev. So his name is Changdev. But the age of 8, whenever the Hemchandracharya means Changdev 8 year old, so at that time in the that Devchandra Suriji Maharaj has Khambat, so Devchandra Suriji Maharaj jo the Khambat mein, unke haath ke niche unhone kya kya, diksha grahan ki 8 years old mein, and then after his name is Somchandra. Then after that उनका नाम जो है वो क्या हुआ, Somchandra नाम, after जो उन्होंने दीक्षा ले ली उसके बाद. Now at the age of 21 he acquired the position of Suri. तो जो 21 year old जो थे उसके अंदर that Suri, Suri means what, he was a desire designate as Suri. तो as the age of 21, तो 21 year old के अंदर, मतलब 21 साल के ही थे तब उन्होंने जो सूरी का पद है वो प्राप्त किया. देन दीक्षा के बाद फर्स्ट नेम इज ऑफ चंगदेव, देन आफ्टर द दीक्षा देन सोमचंद्र, एंड देन व्हेनेवर ही इज 8 ईयर ओल्ड, देन व्हेनेवर ही वाज 21 ईयर ओल्ड ही गॉट द दैट सूरी. तो सूरी जो है पद उन्होंने प्राप्त किया. देन आफ्टर दैट वो जो अनहिलपुर पाटन के राजा जो थे सिद्धराज जयसी, उनके कांटेक्ट में आके राजा जयसी जो थे सिद्धराज जयसी, उन्होंने उनको एक व्याकरण ग्रंथ की रचना करने के लिए रिक्वेस्ट की. सो दैट हेमचंद्राचार्य उन्होंने जो सिद्ध है वो शब्दानुशासन ऐसा फेमस ग्रंथ है उनका उन्होंने निर्माण किया. एंड आफ्टर दैट व्हेनेवर सिद्ध हेम शब्दानुशासन इज अ वेरी फेमस बुक इन संस्कृत ग्रामर, एंड that kirti yasya sahajivati, one that maxim is given here. To jo kirti yasya jivati ta, means jo kirti hoti hai wo, jo insan wherever the human being, whenever the human is alive then also with there, and whenever the human is dead after that it is with him only. Matlab jo kirti hai wo insan jinda hota hai tab bhi saath mein hoti hai, and wo mar jata hai uske baad bhi uske saath hi hoti hai. So now we'll see the lesson is about the Hemchandracharya. Now in summary we have seen that क्या लिखा उन्होंने, वॉट एवर द नेम, वेर ही वॉज बॉर्न, एवरीथिंग. नाउ वी स्टार्ट द लेसन, एंड इन पेज नंबर 53 इन योर टेक्स्ट बुक वन दैट पिक्चर इज ऑल्सो गिवन ऑफ हेमचंद्राचार्य, एंड वी स्टार्ट द लेसन नाउ. विक्रमस्य द्वादश्या शताब्द्याम सिद्धराज जयसी मालव विजय कृत्वा, कृतवान, कृतवान मीन्स मेड. तो जो सिद्धराज जयसी राजा थे उन्होंने विक्रमस्य द्वादश शताब्द्याम इन द 12th सेंचुरी
दैट ही मालव विजय, तो मालवा जो थे उन पे उन्होंने चढ़ाई करके विजय प्राप्त की, मीन्स द सिद्धराज जयसी एज विक्टरी इन मालव मालवा. विजयांतरम, विजय प्लस अनंतरम, अनंतरम मीन्स आफ्टर दैट, आफ्टर द विक्टरी. जयसी नृपते यशोवर्मन सर्वधनं गृहीत्वा अनिलपुरं प्रत्यागतवान, मीन्स आफ्टर द विक्टरी दैट जयसी मीन्स सिद्धराज जयसी नृपते यशोवर्मन मीन्स यशोवर्मा जो राजा थे, नृपते नृपते मीन्स किंग, तो नृपते यशोवर्मन तो यशोवर्मा जो राजा थे उनका सब कुछ सारा धन मीन्स ऑल द वेल्थ गृहीत्वा मीन्स टू टेक अनहिलपुर प्रत्यागतवान, प्रत्यागतवान मीन्स कम बैक टू अनहिलपुर मीन्स वेन एवर ही दैट वॉन टू दैट मालवा एंड आफ्टर दैट ही गॉट ऑल द वेल्थ ऑफ यशोवर्मन किंग, ही गॉट ऑल द वेल्थ एंड कम बैक टू अनहिलपुर हिज ओन प्लेस. नाउ हियर द मीनिंग कृतवान, कृतवान मीन्स मेड, नृपत नृपत मीन्स किंग, गृहीत्वा गृहीत्वा मीन्स कम बैक, गृहीत्वा मीन्स कम बैक. सो नाउ अगेन द सिद्धराज जयसी दैट किंग कम बैक हिज ऑन प्लेस अनहिलपुर. धनेन सह, धनेन सह मीन्स विथ वेल्थ, तत्रत्य तत्रत्य मीन्स इन दैट प्लेस, ग्रंथागारो अपि तस्य हस्तगतो जातः, हस्तगतो मीन्स ऑप्टेड उसके हाथ में ही आ गई, मीन्स वेन एवर कभी भी राजा जो है वो एक दूसरे के ऊपर मीन्स स्टेट के ऊपर चढ़ाई करते थे एंड वेन एवर ही विक्टरी मतलब जब वो विजय प्राप्त करते थे तो जो राजा का जो भी धन दौलत जितनी भी संपत्ति थी वो जिन्होंने विक्टरी प्राप्त की है वो अपने हस्तगत कर लेते थे. सो सेम लाइक दैट दैट जयसी गॉट ऑल द थिंग्स ऑफ मालवा एंड नाउ हियर इट इज रिटन ग्रंथागार, ग्रंथागार मीन्स लाइब्रेरी ऑल्सो ही गॉट. सो हियर द वर्ड धनेन सह, धनेन सह मीन्स विथ वेल्थ, धनेन सह मीन्स विथ वेल्थ, तत्रत्यः तत्रत्यः मीन्स दैट प्लेस, ग्रंथागारः ग्रंथागार मीन्स लाइब्रेरी, ग्रंथागार मीन्स लाइब्रेरी, ग्रंथागारो अपि तस्य हस्तगतो जातः, हस्तगतो मीन्स कम ऑन हैंड मतलब उसके हाथ में आ गई. अस्मिन् ग्रंथागारे बहवो अनुपमाः ग्रंथाः आसन, अस्मिन् इट मीन्स दीज लाइब्रेरी, बहवो अनुपमा, बहवो प्लस अनुपमा, बहवः मीन्स मेनी, अनुपमा मीन्स इनकम्पेरेबल मीन्स उसकी तुलना किसी के साथ नहीं हो सकती वैसा, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी. ग्रंथाः आसन मीन्स दैट वॉल्यूम्स बुक्स आर ऑल्सो देयर. सो हियर द वर्ड बहवः अनुपमा, मेनी इन इनकम्पेरेबल मतलब ऐसी बहुत सारी बुक्स थी जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थी. ग्रंथाः आसन इट इज सिचुएटेड इन दैट लाइब्रेरी. तेषु भोजने विरचितं सरस्वती कंठाभरण नामना मीन्स तेषु भोज भोजेन, भोजेन मीन्स किंग भोज मतलब किंग भोज द्वारा जो रची गई है वो सरस्वती कंठाभरण नामना मीन्स द नेम ऑफ द बुक इज सरस्वती कंठाभरण. प्रसिद्ध भोज व्याकरणम अपि एकतमम आसीत मीन्स इट इज अ फेमस
भोज व्याकरणम अपि मीन्स भोज व्याकरण की जो उन्होंने बुक रची थी राजा भोज ने वो भी एकतम आसित इट इज ऑल्सो वन ऑफ देम मीन्स व्हेनेवर द लाइब्रेरी इज देयर इट इज मेनी इनकम्पेरेबल मीन्स एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बुक्स आर देयर एंड द किंग भोज हैज रिटन सरस्वती कंठाभरण इट इज ऑल्सो सिचुएटेड इन देयर दैट इज ऑल्सो इज देयर सो The king Jaisi, Siddharaj Jaisi got all the things. Now, the next part of this lesson we will see in our next video. Thank you.